मॉर्निंग स्टूडेंट्स, सो आई वेलकम यू ऑल इन द और डिजिटल क्लासेस ऑफ ओरायन एकेडमी एंड टुडे वी विल बी डिस्कसिंग अबाउट सोशल साइंस लेसन नंबर 1 फॉर फोर्थ क्लास हड़प्पन सिविलाइजेशन. हाफ ऑफ द चैप्टर ऑलरेडी वी डिड. नाउ आई विल एक्सप्लेन यू रिगार्डिंग द फर्दर डिटेल्स. So, we discussed about the Harappan settlement, how the people they used to live there, okay, and what was their life in the jungles, in the forest, and how they were living. Now, we will be learning about sources of information. Of information means how we got the information that the humans they existed previously also. वो हमारी धरती पर इंसान कैसे आया और कैसे रहने लगा इसके बारे में हमें जानकारी कहाँ से मिली. There are several sources जो हमें बताते हैं, like books हैं, scripts हैं, idols हैं, statues हैं, pots हैं, है ना, ये सारी चीज़ें जो हमें बताती हैं. So I will read it out for you, then I will explain. Many sources like the remains of buildings and houses, bricks, pieces of pottery, jewelry, seals with some writing on them have been found by the archaeologists and historians. These sources have helped them find out more about the civilization. Many seals with images of different gods and goddesses have also been discovered. They worshipped mother goddesses and Lord Pashupati or the god of animals. Harappan writing has also been found on some seals. Like how did they get information about our past? There were buildings, there were houses, bricks, pieces of pottery, jewelry. When they dug out, when they excavate from the earth, जमीन में खुदाई शुरू करी तब उनको ये सारी चीज़ें मिलनी शुरू हुई और बहुत सारी सील्स भी मिली. सील्स मतलब एक बिकॉज दे वर डूइंग बिजनेस, दे वर डूइंग ट्रेड, तो वो एक सील लगाते थे, उस सील के ऊपर भी इमेज उन्हें मिली अलग अलग गॉड्स की. एंड ऐसे पता चला कि दे वर वर्शिपिंग द मदर गॉडेस, द मदर गॉडेस एंड द लॉर्ड पशुपति, भगवान शिव जी की वो पूजा करते थे. एंड देयर वॉज अ एनिमल फॉर देयर वॉज अ गॉड फॉर द एनिमल्स ऑल्सो. सो दीज वर द सोर्सेज ऑफ इंफॉर्मेशन. द लाइफ ऑफ द पीपल, अब लोगों की लाइफ उस समय पे कैसी थी. लाइफ ऑफ द people, life of the people. Farming was the main activity of the people of this civilization. Crops such as wheat, barley, corn and peas were grown. The people of Harappa were skilled craft people, as many statues or figures included the bronze statue of a dancing girl were also discovered. The Harappan people traded with other parts of the world. One prominent place was Mesopotamia, where Harappan seals have been found. The other important place was Afghanistan, since jewelry with dark blue semi-precious Afghanistan stones called lapis lazuli have been discovered with the ruins. तो लोगों की लाइफ कैसी थी कि they were doing the farming. वो लोग खेती करते थे, और वो बहुत सारे अनाज उगाते थे, like they were cultivating, they were farming barley, wheat, peas, corn, etc. And they were also very very skilled crafts people. बहुत अच्छे सुंदर कलाकार थे, कारीगर भी थे वो लोग. जैसे हम देख सकते हैं, like on page number 235 on the right side one image is given of a dancing girl, वो भी खुदाई में मिली. हमें पता चला कि जो हरप्पन पीपल थे वो बहुत अच्छे बिजनेसमैन भी थे और they were doing the business trades
फ्रॉम द वेरियस पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड, जिसमें एक है मेसोपोटामिया। अनदर इज अफगानिस्तान। ओके, दीज वर द टू मेन प्लेसेस जहां से हरप्पन पीपल बिजनेस करते थे। नाउ द नेक्स्ट टॉपिक इज द सिटीज, वहां पे शहर कैसे होते थे। द सिटीज, द सिटीज वर वेल प्लान्ड, दिस इज प्रूव्ड बाय देयर यूज ऑफ सिमिलर ब्रिक्स एंड मेजरिंग जार्स। द बिल्डिंग्स एंड हाउसेस वर मेड ऑफ ब्रिक्स ऑफ क्ले और मड बेक्ड इन एन ओवन और हीटेड इन अ क्लिन। द रोड्स वर प्लान्ड एंड द पीपल कैप्ट देयर होम्स एंड द रोड्स क्लीन। द मेन रोड्स वर क्वाइट वाइड एंड द रोड्स क्रॉस्ड ईच अदर एट राइट एंगल्स। द साइड स्ट्रीट्स वर यूज्ड फॉर एंट्रेंस टू द हाउसेस प्रिवेंटिंग क्राउडिंग ऑन द मेन स्ट्रीट। मीन्स दे वर वेरी वेरी गुड प्लानर्स, द हरप्पन पीपल दे वर वेरी वेरी गुड प्लानर्स। जो रोड्स भी बनी हुई थी वहाँ पे दे वर लाइक दिस, ओके, राइट एंगल पे on at the right angle they were crossing to each other and bricks use karte the, wo log stones use karte the aur mud bakes yani jo mitti se ईंटें पका कर बनाते हैं, जो हीट करके बनाते हैं, बेक करके जो ईंटें बनाई जाती हैं, ब्रिक्स बनाई जाती हैं, जिससे यू नो स्ट्रॉन्ग रहती है हमारी जो बेस होता है घर का या हाउस का या बिल्डिंग का, दैट इज स्ट्रॉन्ग, द बेस इज स्ट्रॉन्ग, वो यूज़ करते थे उस टाइम पे भी वो लोग। एंड द साइड स्ट्रीट्स वर यूज्ड फॉर एंट्रेंस टू द हाउसेस, प्लस सपोज दीज आर द मेन रोड, तो साइड रोड्स भी होते थे जिससे कि लोग कॉलोनीज में या घरों में जा पाए, और मेन रोड्स अलग होते थे जो कि राइट एंगल पे एक दूसरे को क्रॉस करते थे। लाइक दिस इन प्रॉपर मैनेजमेंट दे सेटअप दे एस्टैब्लिश देयर सिटीज। Now the next heading is the houses. The houses, yani ghar kaise hote the wahan pe? The houses had many rooms and most of them had a courtyard in the center and a well too. घरों में बहुत सारे रूम्स होते थे और लाइक दीज दिस इज द रूम, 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 यहाँ पे सेंटर में एक कोर्टयार्ड होता था यानी आंगन होता था और एक वेल भी होता था। वेल मीन्स कुआं, ओके, लाइक दिस दे यूज टू हैव अ वेल ऑल्सो। द हाउसेज दैट बिलोंग टू द रिचर पीपल वर डबल स्टोरी, जो बड़े अमीर लोगों के घर होते थे वहाँ पर देवर डबल स्टोरीज, वो दो मंजिलों के घर होते थे। एंड द बाथरूम हैड स्लोपिंग फ्लोर्स टू लेट द डर्टी वाटर ड्रेन ऑफ, ऑल द ड्रेन्स दैट ड्रेन अलोंग द स्ट्रीट वर कवर्ड। और जो बाथरूम्स होते थे उनके घरों में वो जो स्लोपी होते थे, फ्लोर्स जो होते थे स्लोपी होते थे, अगर ऐसा ढलान होता है तो वाटर विल फ्लो डाउन, तो स्लोपी होते थे और इसके कारण जो डर्टी वाटर था वो ड्रेन आउट हो जाता था। प्लस जितने भी ड्रेन्स थे, नालियाँ थी, वो भी सारी कवर्ड थी ताकि यहाँ वहाँ गंदगी ना हो। सो सी हाउ मैनी यू नो हाउ मच प्लांड वर्क दे हैव डन प्रीवियसली, और जिनसे हमने इंस्पायर होके हमारे सिटीज को प्लान आउट किया। नेक्स्ट हेडिंग द ग्रेट बाथ एंड द ग्रेट ग्रीनरी। द ग्रेट बाथ एंड द ग्रेट ग्रीनरी। And the great
draining. A big water tank was discovered in Mohenjo-daro, which was named the Great Bath. Mahan Snanagar, नहाने की जगह, एक जगह डिस्कवर हुई जहाँ पे बहुत सारे लोग नहाते थे. दिस माइट हैव बीन यूज्ड फॉर रिलीजियस पर्पजेस, वहाँ पे लोग जैसे स्नान करने जाते हैं, वहाँ पे लोग रिलीजियस पर्पजेस, रिलीजियस ओकेजन पे नहाने के लिए जाते थे. द रिमेन्स ऑफ द ग्रेट ग्रेनरी वर ऑल्सो डिस्कवर्ड इन हड़प्पा. दिस ग्रेनरी वॉज यूज टू स्टोर एक्स्ट्रा ग्रेन्स. ग्रेनरी मीन्स अनाज घर, अनाज भंडार. वहाँ पे जितना भी एक्स्ट्रा ग्रेन्स होता था साल भर का, वो लोग उसको स्टोर करते थे. नाउ एंड ऑफ द सिविलाइजेशन. अभी हड़प्पन सिविलाइजेशन खत्म कैसे हुई? इट इज स्टिल नॉट नोन दैट हाउ द सिविलाइजेशन केम टू एन एंड. द पीपल माइट हैव बीन अटैक्ड बाय सम एनिमी और डाइड ऑफ सम डिजीज और इवन सम नेचुरल कैलमिटी लाइक फ्लड और अर्थक्वेक. बट वॉट कंटिन्यूज फ्रॉम द पीरियड टिल नाउ इज द यूज ऑफ burnt bricks to make houses and the use of terracotta pots to store grain. अभी हमें ये आज तक नहीं पता चला कि हड़प्पन सिविलाइजेशन ख़त्म कैसे हुई. इट माइट पॉसिबल कि किसी बीमारी से वो लोग, उनकी डेथ हो गई होगी, या कोई नेचुरल कैलेमिटी, फ्लड आ गया हो, अर्थक्वेक आ गया हो, जिससे कि उनकी डेथ हो गई हो, सभी ख़त्म हो गए हो. बट अभी तक हम, आज तक हमारी जो उनसे इंस्पिरेशन हमने जो ली है, वो हमने ये ली है कि आज भी हम जैसे वो ब्रिक्स का यूज़ करते थे, हम ब्रिक्स का यूज़ करते हैं घर बनाने के लिए. एंड वी यूज़ अर्दन और टेराकोटा पॉट्स टू स्टोर अवर ग्रेन्स. सो इट वॉज वेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक एंड इंटरेस्टिंग लेसन. जस्ट रीड इट आउट एट होम एंड इफ यू हैव एनी डाउट देन गेट बैक टू मी, आई विल सॉल्व ऑल द डाउट्स. प्लस यू हैव टू डू द फिल इन द ब्लैंक्स, ट्रू फॉल्स एंड करेक्ट द आंसर इन योर बुक ओनली. ओके, जस्ट रीड इट, रीड द लेसन एंड डू द क्वेश्चन, करेक्ट द ऑप्शन एंड MCQs एंड एवरीथिंग. क्वेश्चन आंसर्स फॉर हॉट्स एंड अनदर क्वेश्चन आंसर्स I will be sending to you. Okay, thank you so much.